अगर आपको या आपके बच्चे को सर्दी, खांसी या अस्थमा की समस्या है तो अब राहत पाना हुआ आसान। एवर एक्टिव नेबुलाइजर मशीन घर पर ही देता है डॉक्टर जैसा इलाज। इसका पावरफुल कंप्रेसर दवा को सीधे फेफड़ों तक पहुंचाता है। बड़ों और बच्चों दोनों के लिए बिल्कुल सेफ है। इसमें है एडवांस्ड हीट सिस्टम और मेडिकल ग्रेड पाइप, जिससे दवा का भाप लगातार और सही तरीके से निकलता है। ये मशीन बहुत शांत चलती है और इसका स्टोरेज बॉक्स सब कुछ सलीके से रखता है। 2 साल की वारंटी के साथ आती है। लिंक बायो और डिस्क्रिप्शन में है, अभी देखें।